प्रश्न 6 किस देश ने हाल ही में बड़े निवेश को आकर्षित करने के लिए गोल्डन लाइसेंस लॉन्च किया है? उत्तर बहरीन। प्रश्न 7 हाल ही में कौन सा आईआईटी युवा -20 परामर्श की मेजबानी करेगा? उत्तर आईआईटी कानपुर। प्रश्न 8 किस देश ने हाल ही में नया OFAC-13 जासूसी सैटेलाइट अंतरिक्ष में लॉन्च किया है? उत्तर इजराइल। प्रश्न 9 हाल ही में किस राज्य के मिर्ची चावल को घी टैग मिला है? उत्तर बिहार। प्रश्न 10 कौन सा राज्य हाल ही में जारी इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2022 में शीर्ष पर रहा है? उत्तर कर्नाटक। प्रतिदिन समसामयिक करंट अफेयर्स एवं जनरल नॉलेज के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें।